हे व्हाट्स अप गाइस, वेलकम टू स्वागत टेक्निकल्स। मैं उसमें तो आज के इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ Xiaomi Redmi A1 की और साथ ही साथ आपको बताने वाला हूँ उसकी कुछ की स्पेसिफिकेशन। सो गाइस लेट्स गेट स्टार्टेड। Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. She messed with the temperature. Hard road this. सो गाइस स्टार्ट करते हैं बॉक्स से। तो बॉक्स के ऊपर आपको देखने को मिलता है Android One, यहाँ पे आपको मिलती है Xiaomi की ब्रांडिंग, बीच में आपको देखने को मिलता है फोन, नीचे आपको देखने को मिलता है Mi A1, राइट साइड में आपको देखने को मिलता है Mi A1 और यहाँ पे आपको नीचे देखने को मिलता है Android One, लेफ्ट साइड में आपको सेम चीज देखने को मिलती है। चलते हैं फोन की बैक की तरफ और यहाँ पे देखते हैं इसकी कुछ की स्पेसिफिकेशन। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है डुअल रियर कैमरा 2x ऑप्टिकल जूम के साथ, प्योर एंड्रॉइड यानी कि स्टॉक रोम, जिसके आपको मिलेंगे लेटेस्ट अपडेट्स गूगल की तरफ से, और प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन 625 जो कि बेस्ड है 14 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर, और मिलता है यहाँ पे 5.5 इंच की फुल HD डिस्प्ले। बात करते हैं इसकी कुछ और स्पेसिफिकेशन के बारे में, जो कि है डुअल सिम 4G VoLTE, डुअल कैमरा 12+12 MP का टेलीफोटो लेंस के साथ, और आपको फ्रंट कैमरा मिलता है 5 MP का जो कि सेल्फी कैमरा है। साथ ही साथ हमें मिलता है फिंगरप्रिंट स्कैनर और 3080 mAh की बैटरी। अगर हम कंपेयर करें इसे किसी और डिवाइस के साथ तो उसकी बैटरी काफ़ी कम है, पर कोई बात नहीं, हम इसका कवर रिमूव करते हैं और फ़ोन के बॉक्स को ओपन करते हैं। तो यहाँ मिलती है हमें Xiaomi की ब्रांडिंग और देखने को मिलता है हमारा फ़ोन। तो फ़ोन काफ़ी अच्छा लग रहा है, तो हम इसको रख देते हैं साइड में और देखते हैं हमें बॉक्स में क्या क्या देखने को मिलता है। तो बॉक्स में हमें देखने को मिलता है एक और बॉक्स, तो उसको बाहर निकाल लेते हैं। तो अब हमने बॉक्स बाहर निकाल लिया है, तो उसको करते हैं ओपन और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या देखने को मिलता है। तो ऊपर की तरफ में आपको देखने को मिलती है सिम इजेक्टर टूल। तो ओपन करते हैं इस बॉक्स को और देखते हैं कि अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पे है यूज़र मैनुअल, तो रख देते हैं इसको साइड में क्योंकि हमारे किसी काम की नहीं है। तो देखते हैं हमारा चार्जर की क्या है। चार्जर फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, तो इसकी रेटिंग्स है 5 वोल्ट एंड 2 एम्पेयर। तो जी हाँ, ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। जो मैं यहाँ पे USB केबल दी गई है वो है टाइप C की। तो बहुत ही बढ़िया बात है कि आप इसको आगे से लगाइए, पीछे से लगाइए, आपका फ़ोन चार्ज होने वाला है। तो रखते हैं इसको साइड में और देखते हैं कि हमें बॉक्स में और क्या क्या कंटेंट देखने को मिलते हैं। तो बॉक्स हो चुका है पूरा खाली, और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि हमें Xiaomi के फ़ोन्स के साथ ईयरफोन्स नहीं मिलते हैं। तो चलते हैं अपने फ़ोन की तरफ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इस वक्त मेरे हाथ में है Xiaomi Redmi A1। तो स्टार्ट करते हैं इसका फिजिकल ओवरव्यू। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके बॉटम से। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलती है स्पीकर ग्रिल्स, USB टाइप C पोर्ट, 3.5 mm का ऑडियो जैक, और साथ ही साथ आपको देखने को मिलता है यहाँ पे एक माइक। चलते हैं राइट साइड में। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं वॉल्यूम रॉकर्स और पावर बटन। टॉप साइड में देखिए तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है इंफ्रारेड सेंसर और सेकेंडरी माइक जो कि यूज़ होता है नॉइस कैंसिलेशन के लिए। लेफ्ट साइड में देखें तो यहाँ पे आपको मिलता है सिम स्लॉट, जो कि हाइब्रिड सिम स्लॉट है, जिसके अंदर आप एक सिम और एक मेमोरी कार्ड यूज़ कर सकते हैं। करते हैं अपने फ़ोन को बूट अप, तो दबा के रखते हैं पावर बटन और देखते हैं इसकी बूट एनिमेशन। तो काफ़ी खास बूट एनिमेशन इसकी है, बहुत ही नए टाइप की है। यहाँ पे आपको मिलती है Xiaomi की ब्रांडिंग, ऊपर लिखा हुआ है mi.com। तो जब तक ये बूटअप होता है मैं आपको दिखा देता हूँ फ़ोन के पीछे का हाल। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है डुअल कैमरा और साथ ही साथ डुअल टोन LED फ्लैश और फिंगरप्रिंट सेंसर। नीचे की तरफ आपको देखने को मिलती है Mi की ब्रांडिंग, और बस और कुछ नहीं है इसके पीछे। तो चलते हैं वापस इसके आगे। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है Android One और फ़ोन बस बूट होने ही वाला है। तो थोड़ा सा वेट करते हैं और देखते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फ़ोन बूट हो चुका है और फ़ोन को करते हैं अनलॉक और जाते हैं इसकी सेटिंग्स में। तो बहुत ही सिंपल इसकी UI लग रही है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसके अंदर आपको स्टॉक रोम देखने को मिल रही है। तो ओपन करते हैं इसका नोटिफिकेशन बार और जाते हैं सेटिंग्स में। तो सबसे पहले हम जाएंगे अबाउट फ़ोन में और देखेंगे इसके अंदर आपको कौन सा एंड्रॉइड वर्जन देखने को मिलता है। तो आप मॉडल नंबर देख सकते हैं Mi A1, एंड्रॉइड वर्जन आपको मिलता है 7.1.2 नोगट। तो काफ़ी अच्छी बात है, और इसके अंदर आपको लेटेस्ट अपडेट्स भी मिलने वाले हैं। तो अब बारी आती है इसके कैमरा टेस्ट की। तो करते हैं हम अपने फ़ोन का कैमरा ऑन, जाते हैं होम पर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि हम होम पर आ गए हैं, ओपन करते हैं कैमरा ऐप। तो इसके अंदर जो कैमरा ऐप है वो आपको मिलता है Xiaomi का, तो बाकी सब कुछ आपको मिलेगा गूगल का। और अब करते हैं फोकस इसके बॉक्स पर। तो फोकस काफ़ी फास्ट है और शटर स्पीड भी ठीक ठाक है। तो एक फ़ोटो लेते हैं बिना फ्लैश के साथ। तो कैमरा का काफ़ी इंप्रेसिंग है, तो डिवाइस ओवरऑल मुझे ठीक ठाक ही लगा। सो गाइस, अगर आप इस डिवाइस को खरीदना चाहते हो तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, फ्लिपकार्ट और अमेजोन दोनों के। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे फ्रेंड के चैनल को विजिट करें, जिसके चैनल का नाम है टेक इन्फो। उसके चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो काफ़ी अच्छी वीडियोस बनाता है, तो आप चाहें तो उसके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद है प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ। टेक फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे एक वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।